आज हमें स्टार्ट करना है क्वेश्चन नंबर 3 से। क्वेश्चन नंबर 3 में बताइए कोई प्रॉब्लम, सेट बिल्डर फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है सभी को, सो कौन सा क्वेश्चन प्रॉब्लम दे रहा है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आप अपने आंसर्स मैच कीजिए, बताइए कि आ रहे हैं सही कि नहीं आ रहे। मैडम केवल एक ही स्टूडेंट जुड़े हैं अभी तक। जी हाँ, पहला बन गया बेटा आपसे, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फाइव, पहला बना नहीं बना बताओ बेटा। पिंकी फर्स्ट डन, सेकंड क्वेश्चन यस सर ये भी हो गया। थर्ड क्वेश्चन x such that x is a two digit number and such that the sum of its digit is 8. Yes, आपको okay. बताना है कि digits का sum 8 हो, two digit number, roster form में लिखना है। So the number may be 17, 26, 35, 53, yes, sir. Okay, and 81. 62. Yes, 61. exactly. Very nice. And next question number D. X is a prime number which is divisor of 60. So we have the numbers 2, 30, 15, 5. Okay? Yes, sir. Done. Question number 4 done. Question number 5. Yes, sir. The letters here are trigonometry. So one thing should be noted here. See, it doesn't count that how many number of times a letter is coming. Like T here coming two times, but we have mentioned in a set it is roster form only once. Okay, can you see there? Yes, sir. We have mentioned only one times T. Okay, so set is the qualitative representation of element. It's not quantitative. मतलब set जो है qualitative को represent करता है। आप किसी बगीचे में गए और आपके पास अगर 50 फूल लगे हुए हैं तो आप 50 मैरी गोल्ड को 50-50 बार मैरी गोल्ड नहीं लिखोगे, ओनली वन टाइम यू विल राइट दैट। क्लियर? यस सर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, द सेट ऑफ ऑल द नंबर्स इन द वर्ड बेटर। सेट ऑफ ऑल, सो चेक योर आंसर, बी ई टी आर। Yes, sir. Okay. Same. Okay. Next is question number 4. Okay. Write the following questions set in the set builder form. Okay. बेटा जल्दी से write करो इनको, लिख लिया है, करके लाए हो कि नहीं करे हो? Yes, sir. हो गया है, करके। Okay. Now check first. 3, 6, 9, 12. So these are the multiple of 3. So we can write 3n. Okay, where n is the natural number as it is going from n to 1 to 4. Check, is it correct? Yes, sir. Okay, then second is 2, 4, 8, 16, 32. So we can write in the form x equals to 2 to the power n. Okay, where n, the value of n is, ye maine kal class mein karaya tha, aapko yaad hoga. And the value of n is going from 1 to 5. Okay. Yes, sir. Excuse me. Okay, so question number 4, say D, x such that x is a prime number and which is divisor of 60. Done? Yes, sir. Question number E, the set of all the letters of the word trigonometry and better. Ye bhi ho gaya question. Now come to the question number 4 again, and we have to write the set builder form. So 3, 6, 9, 12, these are the multiple of 3. 2, 4, 16, 16, 32, yaar ye to 2 ki power n hai. 5, 25 n, ye bhi jo apne paas hai, kya hai, 5 ki powers hai. 2, 4, 6, ye 2 ki multiples hai. And 1, 4, 9 up to 100, ye kya hai, powers of power hai. 1 ki. N is clear.
ओके सो दीज आर एन स्क्वायर एग्जैक्टली बन जाएगा. यस सर. ओके नाउ क्वेश्चन नंबर 5. लिस्ट ऑल द एलिमेंट्स ऑफ द फॉलोइंग सेट. अब यहाँ पर आपके पास जो दिया गया है सेट बिल्डर फॉर्म में दिया गया है और आपको लिखना है इसको रोस्टर फॉर्म में. बताइए कैसे लिखेंगे. सर सेट इज इक्वल टू कर्ली ब्रैकेट 1, 3, 5, 7. एग्जैक्टली सो 1, 3, 5, 7, 9 अप टू डॉट डॉट. नेक्स्ट b is an integer and the integer value is lying between -1/2 to 9/2. So it is going from my 0, 1, 2, 3, 4. Understood? Yes. Because integer is 0, 1, 2, 3, 4. C, an integer and the x square is between less than 4, less than or equal to 4. Matlab -2, -1, 0, 1, 2. Clear? Yes, sir. Okay. D, word. X such that X is a letter in the word loyal. So the roster form, sorry, set builder form will be L O Y A because L 2 times ka aa raha hai, but 1 times count over. Clear? Yes, sir. And E equals to E such that X is a month not having 31 days. So February, April, June, September, and November. And 6th point hai. X such that X is a consonant in English alphabet which precede K. तो P K के पीछे वाले consonant यहाँ पे नोट कर दो. बोलो बन जाएगा. Yes sir. Okay. चलिए next देखिए question number 6. चलो इसको solve करो आप. यस सर हो गया. फर्स्ट का सी होगा. फर्स्ट का सी. हाँ फर्स्ट का सी है. सेकंड का ए. थर्ड का डी. ओके फोर्थ का बी. फोर्थ का बी वेरी गुड. सो दिस इज डन. एंड नाउ अबे विच ऑफ द फॉलोइंग इज द एग्जांपल ऑफ नल सेट. सो राइट डाउन द हेडिंग ऑफ नल सेट. व्हाट इज नल सेट. The sets having no any element. इसके कोई element होता नहीं है. That is called null set. तो ऐसा set जिसमें कोई भी element नहीं है उसको हम बोलेंगे null set. Note कर लो. Okay. तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा example of null set है. Null set को कैसे show करते हैं हम लोग. Null set को हम लोग phi से show करते हैं. Phi से. Okay. So null set को हम लोग phi से show करेंगे. सो लाइक एग्जाम्पल एक सेट कोई नल सेट है. सो इट इज़ सिंपली कुछ है ही नहीं इसके अंदर खाली छोड़ दो. देन वी कैन से ए इज इक्वल टू 5. इट इज़ कॉल्ड एम्प्टी सेट. इसी को एम्प्टी सेट बोलेंगे. इसी को नल सेट बोलेंगे. और इसी को वॉइड सेट बोलेंगे. चाहे नल सेट बोल दो या एम्प्टी सेट बोल दो या वॉइड सेट बोल दो बात एक ही है. ओके यस सर. ओके सो नंबर ऑफ एलिमेंट की अगर मैं बात करूं सो n phi इक्वल्स टू 0. नंबर ऑफ एलिमेंट इन दैट सेट इक्वल्स टू 0. सो बताइए क्वेश्चन नंबर 1. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द एग्जांपल ऑफ नल सेट. पांचों क्वेश्चन में बताइए कौन सा एग्जांपल है नल सेट का. एक्सप्लेन कीजिए. सर फर्स्ट वन जो है वो नल सेट. फर्स्ट वन इज द नल सेट. ऑड नेचुरल नंबर डिविजिबल बाय 2. यस एग्जैक्टली इट्स अ नल सेट. नेक्स्ट तो सेकेंड नल सेट नहीं है. सेकेंड नल सेट है कि नहीं है.
ए सेट ऑफ इवन प्राइम नंबर्स इज नॉट अ नल सेट बिकॉज टू इज एन इवन प्राइम नंबर. यस, सेट ऑफ इवन प्राइम नंबर बिकॉज टू जो है वो इवन प्राइम नंबर है. सही थर्ड नल सेट. यस, थर्ड इज द नंबर लेस देन 5 एंड ग्रेटर देन 7. यस, नल सेट करेक्ट. फोर्थ इज आल्सो द पॉइंट कॉमन टू द पैरेलल लाइंस. ना, यस एग्जैक्टली. So there are no point common between parallel lines. Okay, so it's a null set. Next, question number 3. Question number 2 done. Question number 1 done set and question number 2 done. बेटा क्वेश्चन नंबर 2 हो गया ना? नहीं, नहीं हुआ. क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन डालिए फाइनाइट सेट. फाइनाइट सेट, देखिए फाइनाइट सेट क्या होता है? व्हिच हैव फिक्स कोऑर्डिनेट. नहीं, व्हिच हैव नहीं, द सेट व्हिच हैविंग द काउंटेबल नंबर ऑफ एलिमेंट, फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट. ओके, इफ एनी सेट हैविंग फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट. देखो, एनी सेट having finite number of elements is called finite set. एक ऐसा सेट जिसमें निश्चित नंबर ऑफ एलिमेंट होते हैं कि इतने ही हैं, गिने जा सकते हैं, तो दैट सेट इज कॉल्ड फाइनाइट सेट. क्लियर हुआ बेटा? इज इट क्लियर टू यू? हेलो. Yes. हाँ, फाइनाइट सेट. एग्जाम्पल, वी इज द सेट ऑफ वोवेल्स, ऑफ वोवेल्स. ओके, सो आई कैन राइट हियर ए ई आई ओ यू. सो हाउ मेनी एलिमेंट्स आर देयर इन अ सेट वी? 5. सो इट्स अ फाइनाइट सेट. क्लियर? तो ये फाइनाइट सेट है बिकॉज इसमें निश्चित नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं. ओके, नेक्स्ट इनफाइनाइट सेट. इनफाइनाइट सेट, देखिए, ए सेट हैविंग इनफाइनाइट नंबर, अनकाउंटेबल नंबर ऑफ एलिमेंट्स इज कॉल्ड इनफाइनाइट सेट. हेलो. Hello. Yes. Excuse sir. Yes sir. Actually, there is one new student, Bhumi. Okay. Yeah. Okay sir. Yes sir. Oh sir, बाकी लोग नहीं आए, रमैया और पिंकी? सर, मैं पिंकी तो जुड़ी हुई है और रमैया नहीं आई है. अच्छा. Okay. रमैया को. Okay. सर, भूमि की पहली क्लास है आज? Yes sir. भूमि first है. Okay sir. Sorry. ठीक है, बात करता हूँ sir. Hello भूमि. Good evening. Good evening sir. ठीक है बेटा, आपको ग्रीट करना था, मैं ध्यान नहीं दे पाया तो मुझे पता नहीं चला कि आप कब जुड़े हैं ना. ओके सर. चलिए, सो आपकी ये पहली क्लास है. चलिए, ओके गाइस. सो मैं करा रहा था फाइनाइट सेट. देखिए, फाइनाइट सेट का मतलब क्या होता है? फाइनाइट सेट का मतलब है एक ऐसा सेट जिसमें फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट हो. ओके, द सेट हैविंग फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट इज कॉल्ड फाइनाइट सेट. फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक सेट दिया आपको, सेट ऑफ वोवेल्स का. ओके, सो सेट ऑफ वोवेल्स इक्वल्स टू ए ई आई ओ यू. हियर द नंबर ऑफ एलिमेंट ए, एन ए इक्वल्स टू 5. सो ये अपने पास फाइनाइट सेट है. ओके, सो मैनी सेट्स आर देयर. इस तरीके से हमारे पास ये सेट जो है फाइनाइट सेट है. कई सारे सेट हैं हमारे पास जिनमें नंबर ऑफ एलिमेंट निश्चित होते हैं तो फाइनाइट सेट होगा. अब एग्जाम्पल मैं अगली बात करूँ कि जैसे एक सेट मैं आपको दे दूँ. ए इज़ द सेट ऑफ, ए इज़ इक्वल टू
set of even natural number. Even natural number. So tell me, Bhumi, is this set as a finite or infinite? Bhumi, please tell me, is this set is finite or infinite? The number of elements. Infinite. Exactly. So there may be uncountable number of elements. So you cannot specify that how many numbers of element are there. So it's an infinite set. Okay. So this is an example of infinite set. Pinky, is it clear to you? Yes, sir. Okay. So yes. Let's do the questions. Okay. So we having the sets. Okay, now you need to identify which of the following sets are finite or infinite. Okay, the set of months of a year. Very simple. Finite. Very good. Finite. 1, 2, 3 up to dot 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 dot. It means it is uncountable, endless, infinite. 1, 2, 3 dot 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 up to 100. Finite. Yes, so how many numbers are there? 100 numbers. Because starting from 1 and terminated at 100, this means there are 100 number. And that 100 is called cardinality. A special word you are using, that is called cardinality. So if you having a set by 1, 2, 3 dot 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 up to 100, then there is a word you is using what, that is called cardinality. Cardinality. Okay, cardinal number. Cardinal number. So what is the cardinality of this set? This set having the cardinality 100. Okay, so write down, guys, in your copy, n of a equals to 100. N a equals to 100. Yes, sir, written. Okay, thank you. Yes, next. The set of positive integer less than greater than positive integer greater than 100, is it infinite? Exactly, infinite, because there are so many number of elements greater than 100. Okay, greater than 100, infinite. The set of prime numbers less than 99, finite. Exactly, finite. So these are finite set. Now come to the question number 3. Very simple. State whether each of the following set is finite or infinite. So guys, I am giving you the time. Kindly check. Okay, solve this. State whether the which of the following set is finite or infinite. Take your time. Solve. Done. Okay, so first is the set of the lines which are parallel to the axis, finite or infinite? Infinite. Very good. Set of the letters in English alphabet? Finite. Okay, the set of numbers which are multiple of 5? Infinite. The set of animals living on the earth? Finite. Yes, finite. Many of the people think that by infinite, by kitne bhi hai, but hai to ginti wale na, matlab jitne bhi hai. ऐसा तो नहीं कि इनफाइनाइट है, है ना? जितनी भी एनिमल्स है गिनती की जा सकती है उनकी. ओके, ठीक है, बोलो. यस सर. इनफाइनाइट होते तो मतलब इतने सारे होते कि पता चला अपने रहने के लिए जगह नहीं बचती. सो दैट इज फाइनाइट. इस क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं. इसको आईएमपी करिए. आप पूछेंगे नॉर्मली स्टूडेंट से कि द सेट ऑफ एनिमल्स लिविंग ऑन द अर्थ, बोलेंगे बच्चे इनफाइनाइट. नो, इट्स अ फाइनाइट. ओके, ऑल्दो इट दिस इट क्वाइट बिग नंबर इज या, but it's a finite. Next question, the set of circles passing through the origin 0, 0. Infinite. Okay, next.
ओके नेक्स्ट अगला है टॉपिक बच्चों इक्वल सेट. लिखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज इक्वल सेट. नेक्स्ट टॉपिक इज इक्वल सेट. इक्वल सेट गाइस टू सेट्स, अगर आपके पास दो सेट हैं ए और बी या उससे ज़्यादा भी तो हम दो की बात करते हैं. दो सेट्स इक्वल होंगे, टू सेट्स आर सेट टू बी इक्वल व्हेन इफ नंबर ऑफ एलिमेंट इन सेट ए इक्वल्स टू नंबर ऑफ एलिमेंट इन सेट बी एन ए इक्वल्स टू एन बी. ओके पहली चीज कि मतलब जितने एलिमेंट फर्स्ट में उतने एलिमेंट सेकंड में हो, और दूसरी चीज बोथ एंड बोथ शुड बी आइडेंटिकल, बी आइडेंटिकल. आइडेंटिकल मतलब यदि यहाँ पर ए है तो यहाँ पे भी ए हो, यहाँ पर बी है तो यहाँ पे भी बी हो, यहाँ पे सी है तो यहाँ पे भी सी हो, और अगर यहाँ पे स्मॉल सी है तो यहाँ पे भी स्मॉल सी हो, यानी कि स्मॉल सी है तो कैपिटल सी हो, मतलब आइडेंटिकल. ओके यहाँ पर अगर काऊ है तो यहाँ पे भी काऊ होना चाहिए, देन ओनली बोथ सेट आर सेट टू बी इक्वल. क्लियर हुआ? यस सर. ओके ठीक है, तो ये कहलाएंगे हमारे इक्वल सेट. अगर आप ऐसी बात करें कि दो सेट तो हैं मगर उनके नंबर ऑफ एलिमेंट इक्वल हैं बट वो आइडेंटिकल नहीं है, लाइक कैपिटल ए कैपिटल बी कैपिटल सी और यहाँ पे स्मॉल ए स्मॉल बी स्मॉल सी, तो ये दोनों सेट उस सिचुएशन में क्या होंगे? इक्वल नहीं होंगे. दे आर सेट टू बी इक्विवेलेंट, तो ये क्या होंगे बच्चों उस समय पे? इक्विवेलेंट सेट. ये इक्वल नहीं होंगे, ये क्या होंगे? इक्विवेलेंट सेट. क्लियर हुआ? इक्वल होने के लिए आइडेंटिकल होने चाहिए. ये इक्विवेलेंट है क्यों? बिकॉज कार्डिनलिटी ऑफ सेट ए इक्वल टू 3 एंड एट द राइट साइड कार्डिनलिटी ऑफ सेट बी इक्वल टू ऑल्सो 3, तो दोनों की कार्डिनलिटी 3 है. डन? यस यस. चलो ठीक है, ये हो गया. नेक्स्ट सेट ऑफ एनिमल्स लिविंग ऑन द अर्थ, ये भी तो हो चुका. ओके चलिए क्वेश्चन नंबर 4 करिए कि विच ऑफ द फॉलोइंग सेट आर इक्वल, ए और बी किस में इक्वल है? सेट ए इज इक्वल. बताइए चारों कर लीजिए और बताइए कि किस में सेट ये इक्वल है. फर्स्ट एंड थर्ड आर इक्वल एंड सेकेंड वाला इक्वल नहीं है, बिल्कुल सही. और फोर्थ वाला? नॉट इक्वल. फोर्थ वाला नॉट इक्वल. एक्स इज द मल्टीपल ऑफ 10, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. देखिए फर्स्ट वाले में देखिए ए बी सी डी बी सी डी, ऑर्डर का कोई फर्क नहीं पड़ता है. ओके ऑर्डर कोई सिग्निफिकेंट नहीं है. सो पहला वाला इक्वल है, सेकंड वाला नॉट इक्वल बिकॉज यहाँ पे 12 बैठा हुआ है. ओके एंड 4 8 12 एंड यहाँ 8 4 16 18, तो यहाँ पे 18 गलत आ गया, यहाँ पे 12 गलत आ गया, तो इक्वल नहीं है. नेक्स्ट पॉइंट नंबर 3 2 4 8 10 है ना, और दूसरा क्या है? एक्स इज द इवन पॉजिटिव नंबर लेस देन 10, एग्जैक्टली 10 के इक्वल भी है, तो इक्वालिटी लगी मतलब 10 भी कंट्रीब्यूट होगा, तो इसका मतलब देखो बेटा इक्वालिटी लगी. भूमि समझ में आ रहा है? यस. सो 10 इज 10 विल ऑल्सो बी कंट्रीब्यूटेड, सो दीज आर इक्वल सेट्स. एंड द फोर्थ पॉइंट थर्ड पॉइंट ए इक्वल्स टू 2 4 6 8 10 एक्स सच दैट एक्स पॉजिटिव इंटीजर्स एंड एक्स इज लेस देन और इक्वल टू 10, सो 2 4 6 8 10 ए इक्वल्स टू बी. यस इक्वल सेट. फोर्थ पॉइंट एक्स इज द मल्टीपल ऑफ 10 और बट यहाँ पे 25 भरा हुआ है तो गड़बड़ है, 15 है तो गड़बड़ है, सो ये इक्वल नहीं है. एग्जैक्टली. नाउ डू द क्वेश्चन नंबर 5 बच्चों, अच्छे से करिएगा. क्वेश्चन नंबर 5 का पहला पार्ट थोड़ा अच्छा है. नाउ टेल मी क्वेश्चन नंबर 5 देखिए करिए सॉल्व.
एग्जैक्टली सो बोथ आर इक्वल सेट क्वेश्चन नंबर 5 में. फर्स्ट वाले पार्ट में देखिए एक्स स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6. सो बेटा इसको सॉल्व करोगे भूमि, आपने सॉल्व किया इस इक्वेशन को, सो यू विल हैव टू रूट्स. यस सर. सो यू विल हैव द रूट्स -2 एंड -3. सो और यहाँ पर भी क्या बैठा हुआ, एक मिनट यार भाई, इक्वल कैसे कर दिया, इसमें तो 2, 3 है ना. अच्छा बुक में कहीं -2, -3 तो नहीं है. अरे कैसे इक्वल हो गए, बोथ आर इक्वल सेट नहीं होगा बेटा, अलग है साइन. हेलो yes. देखो +2, +3 आते तो इक्वल होते, ये -2, -3 है, अनइक्वल है ये. इक्विवेलेंट तो है मगर इनके सिंबल साइन अलग अलग है ना. बोलो नहीं समझे. समझ गए सर. हाँ सो ये दोनों अनइक्वल सेट हैं. क्लियर क्लियर. यस सर. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड. एक्स सच दैट एक्स इज अ लेटर इन द वर्ड फॉलो एंड वाई सच दैट वाई इन द लेटर ऑफ द वर्ड वुल्फ. तो दोनों इक्वल हैं. समझ में नहीं आया पिंकी पहला वाला आपको. पिंकी आर यू नॉट कंफर्टेबल विद द फर्स्ट क्वेश्चन, रिप्लाई प्लीज. भूमि आर यू एबल टू गेट द आइडिया व्हाई दीज आर अनइक्वल. यस सर. ओके पिंकी योर वॉइस इज नॉट कमिंग, प्लीज रिस्पॉन्ड बेटा. आर यू एबल टू गेट द क्वेश्चन नंबर 1? यस सर. सो दीज आर नॉट इक्वल. ओके बिकॉज दे हैव डिफरेंट साइन. ओके एंड द सेकेंड वन इट विल बी इक्वल. नाउ क्वेश्चन नंबर 6. फ्रॉम द सेट फॉलोइंग विच ऑफ द इक्वल. चलो सॉल्व करो, मतलब सारे आपस में और आपको बताना है कौन कौन से इक्वल हैं. सेलेक्ट इक्वल सेट्स. ए इक्वल टू सी. ए इक्वल टू सी. बी सेकंड इक्वल टू डी. ओके ए एंड सी आप कह रहे हैं इक्वल. यस ए और सी इक्वल हैं. बी किसके इक्वल है? डी के. वेरी गुड. इक्वल जी. इक्वल टू जी एंड एफ इज नॉट इक्वल टू एच. एफ इज नॉट इक्वल टू एच. हां एफ एच के एफ इक्वल है बेटा एच के. यू सेइंग नॉट इक्वल व्हाई? ओह सॉरी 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 आई एम नॉट सीइंग. देयर इज ए देयर इज ए देयर इज 0 कॉमा. यस एग्जैक्टली एफ इज नॉट इक्वल टू एच. तो हो गए सारे मैच हो गए. तो कौन कौन से इक्वल है? बी डी के इक्वल है और ई जी के इक्वल है. बी जो है सेट डी के इक्वल है और जो ए है वो किसी के इक्वल नहीं है और ई जो है वो जी के इक्वल है. हाँ तो टोटल 2 पेयर ऑफ सेट ही यहाँ पे इक्वल है. ओके यस. ओके बी डी एंड ई जी. क्लियर क्लियर बेटा. यस सर. ओके नाउ कम टू द नेक्स्ट एक्सरसाइज 1.3 दैट इज रिलेटेड टू द सबसेट कंसेप्ट ऑफ सबसेट. ओके व्हाट इज सबसेट? सबसेट देखो बेटा, मान लो आप किसी बगीचे में गए हुए हो और वहाँ पर बहुत सारे फूल लगे हुए हैं. मान लो 1000 रोज हैं मगर सेट के रूल्स के चलते तो हम उसको रोज ही लिखेंगे, 1000 तो नहीं लिखेंगे. बोलो यस और नो. यस. बिकॉज सेट तो क्वालिटेटिव देखता है, क्वांटिटेटिव देखता ही नहीं है. मान लीजिए वहाँ पर 5000 मैरी गोल्ड लगे हुए हैं तो वहाँ पे अपने मैरी गोल्ड खूब सारे हैं 5000. मान लीजिए वहाँ पे 500 लिली लगी हुई हैं तो देयर आर 500 लिली. ओके एंड देयर आर माय 2000 लोटस सो वहाँ पे अपने 2000 लोटस ले रखे हैं. ओके अब इसमें से क्या किया आपने, दो दो फूल ले लिए. ये सेट ए है. आपने दो दो फूल ले लिए तो दो रोज़ लिए तो रोज़ का एक और नया ग्रुप बन गया. आपने दो मैरी गोल्ड ले लिए तो देयर आर 2 मैरी गोल्ड ग्रुप.
आपने दो लिली ले लिए तो आपके पास वहाँ पे लिली बन गया, आपने लोटस ले लिए दो तो आपके पास यहाँ पे लोटस बन गया। तो अब देखिए यहाँ पर आपके पास जो ग्रुप है ये ग्रुप बिल्कुल इसके जैसा ही है कि नहीं है, ये जो सेट है बिल्कुल ऐसा ही फॉर्म हो रहा कि नहीं हो रहा? यस यस, तो बिल्कुल सेम सेट फॉर्म हो रहा है। तो ये जो है ये इसका सबसेट है, बस फर्क क्या है यहाँ पे नंबर ऑफ क्वांटिटी ज़्यादा है, बहुत सारी हैं, मगर उसमें से हमने दो दो सैंपल लिए हैं, बट क्वांटिटेटिव अलग अलग हो सकती हैं मगर क्वालिटेटिव तो अलग है। और सेट कैसा काउंट होता है? क्वालिटेटिव होता है। तो आप क्या लिखोगे? ए इज द इक्वल सबसेट ऑफ ए। समझ में आया कि नहीं आया? यस सो ए इज कॉल्ड इक्वल सबसेट ऑफ ए। ए यहाँ पे जो है वो इक्वल सबसेट ऑफ ए, ए इज कॉल्ड इक्वल सबसेट ऑफ ए। क्लियर? ओके। अब देखिए इक्वल सबसेट मतलब एक बड़ी फैमिली में से आप थोड़ी सी कुछ चीज़ों को लेके अगर एक छोटी फैमिली बना दो, सेट का ही दूसरा नाम है फैमिली, तो ये नई फैमिली तैयार हो गई आपके पास, तो डेट इज़ कॉल्ड इक्वल सबसेट। अब यदि मैं इस पर आपको बात करूँ कैसे, अगर मान लो रोज़ और मैरी गोल्ड में से आपने रोज़ और मैरी गोल्ड बस निकाला होता इन चार में से, तो ए सेट में तो आपके पास सब कुछ होता, बट जो नया सेट बनता उसमें केवल आपके पास दो रोज़ हैं और दो मैरी गोल्ड हैं, तो आप क्या लिखते बेटा? ये जो सेट आपका बना बी, इस समय पे ये इक्वल नहीं है, दिस टाइम इट इज़ कॉल्ड प्रॉपर सेट। सो बी इज़ द प्रॉपर सबसेट, नॉट सेट, सॉरी, बी इज़ कॉल्ड प्रॉपर सबसेट ऑफ ए। सो दिस इज़ कॉल्ड प्रॉपर सबसेट। बोलो समझ में आया? बी इज़ कॉल्ड प्रॉपर सबसेट। जैसे ऐसे होता है ना कि हम लोग के फैमिली में एक फैमिली है बड़ी जिसमें ग्रैंडफादर हैं, ग्रैंड मदर हैं, और हमारे फादर हैं और मदर हैं, उनके बच्चे हैं, चिल्ड्रंस हैं, तो वो लोग क्या करते हैं उसी घर में एक अपना छोटा सा अलग से फैमिली समझने लगते हैं, बना लेते हैं। तो अगर आप जो है एक बड़े घर में हो, ये देखो ये ए सेट है, उसमें ग्रैंडफादर हैं, ग्रैंड मदर हैं, और उसी के अंदर एक छोटी सी सौर सेट बना लिया। ओके, सो फादर मदर एंड देयर चिल्ड्रन, सो अगर इसका नाम बी है तो आप क्या लिखोगे? बी इज़ द सबसेट ऑफ ए। जो बी है छोटा सा परिवार है, किसका है? ए के अंदर ही तो बटा है ये। बोलो बटा कि नहीं बटा? गाइस टेल, सो बी सेट टू बी प्रॉपर सबसेट ऑफ ए, यस और नो? यस। ओके, सो अब देखिए अगर मेरे पास कोई सेट है ए, सेट है सपोज ए इक्वल्स टू 1, 2, तो मैं सवाल मेरा है मैं इसके कितने सबसेट्स बना सकता हूँ? हाउ मेनी सबसेट्स आर पॉसिबल? हाउ मेनी सबसेट्स पॉसिबल? यस एग्जैक्टली, फोर। लेट सी, पहला सबसेट मैंने बना दिया ओनली 1, दूसरा सबसेट मैंने बना दिया ओनली 2, फैमिली ऑफ 2, तीसरा सबसेट मैंने बना दिया बेटा फैमिली ऑफ 1, 2 बोथ, एंड लास्ट एक सबसेट का फाई जो होता है दैट इज़ कॉल्ड नल सेट, वो हर एलिमेंट के अंदर होता है, मतलब फाई सभी का सबसेट है, फाई इज़ द सबसेट ऑफ एवरी सेट। तो टोटल यहाँ पे काउंट करो कितने हो गए? 4। तो 4 सबसेट यहाँ पे होंगे। ओके, तो इसका फॉर्मूला क्या बनता है बच्चों? लिखो नंबर ऑफ सबसेट्स इक्वल्स टू 2 to the power n। नोट करिए, नंबर ऑफ सबसेट्स इक्वल्स टू 2 to the power n। जो नंबर ऑफ सबसेट बनेंगे वो कितने बनेंगे? 2 to the power n। क्लियर? यस यस, ओके, 2 to the power n। तो यहाँ पे n की जगह कितना रख दो? 2। आंसर कितना आएगा? 4। लेट्स सी एन अनदर एग्जांपल। ओके, अब अगला एग्जांपल हम देखते हैं कि एक मेरे पास सेट है ए इक्वल्स टू 1, 2, 3। ओके, 1, 2, 3। अब इसके मैं सबसेट बनाता हूँ ए 1, दैट इज सेट 1। बताओ टोटल कितने बनेंगे सबसेट, पहले ही बता दो। हाउ मेनी सबसेट्स विल बी देयर? 8। वेरी गुड, सो 2 to the power 3 सबसेट्स विल बी देयर, दैट विल बी 8। नाउ मेक देम सेपरेटली, सो ए 1 इक्वल्स टू 1, ए 2 इक्वल्स टू 2, ए 3 विल बी 3, ए 4
collection of 1 comma 2, A5 collection of 2 comma 3, A6 collection of 1 comma 3 और 1 comma 3 लिखो 3 comma 1 लिखो फर्क नहीं पड़ता है, A7 अगेन 1 comma 2 comma 3 ये बन गया इक्वल सबसेट एंड लास्ट A8 इक्वल्स टू 5 तो टोटल यहाँ पे 9 सबसेट बन रहे हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? यस सर। ओके सॉरी 8 हुए ना, हाँ 8 सबसेट। ओके तो सभी के लिए आप क्या लिख सकते हो, A1 इज द प्रॉपर सबसेट ऑफ A2 इज द प्रॉपर सबसेट ऑफ A3 इज द प्रॉपर सबसेट ऑफ A4 इज द प्रॉपर सबसेट ऑफ A5 इज द प्रॉपर सबसेट ऑफ A6 इज द प्रॉपर सबसेट ऑफ A, ओके A7 इज द इक्वल सबसेट ऑफ A बिकॉज वो तो पूरा का पूरा फोटो कॉपी है, हाँ या ना? Yes. Yes. And A8 is the proper subset of A. Done, guys. बोलो बन गया कंसेप्ट, समझ में आ गया कि नहीं आया? Yes. Okay, well done. चलिए तो अब आपको करना क्या है, अब आपको ये एक्सरसाइज मेरे को कल करके लानी है, ठीक है बच्चों? Yes, करोगे sir. ना होमवर्क yes, डालिए सो राइट डाउन योर होमवर्क इज 1.3 इट इज ओके सो आपको ये 1.3 जो है अभी कुछ क्वेश्चंस करो, अभी क्विट नहीं करना, अभी कुछ क्वेश्चंस करिए उसके बाद फिर बाकी का करेंगे। चलिए थोड़े कुछ क्वेश्चन स्टार्ट की करिए।